अरे यार, कीबोर्ड से पंगा लेना बंद करो, एक्सपर्ट बनो। क्या हाल है दोस्तों, मैं हूं आपका भाई अविनाश और आज लेकर आया हूं एक और जबरदस्त वीडियो। अरे तुम लोगों ने देखा होगा आजकल सब कुछ ऑनलाइन हो गया है, पढ़ाई लिखाई काम यहाँ तक की यारी दोस्ती भी, और इन सब में एक चीज बहुत जरूरी है, टाइपिंग। लेकिन कई लोग तो ऐसे हैं कीबोर्ड पे एक एक अक्षर ऐसे ढूंढते हैं जैसे खोई हुई प्रेमिका। भाई टाइम वेस्ट मत करो, आज मैं तुम्हें बताऊंगा कि कैसे तुम कीबोर्ड टाइपिंग में एक्सपर्ट बन सकते हो। बस मेरे साथ बने रहो, ध्यान से सुनो। कीबोर्ड टाइपिंग में एक्सपर्ट बनने के लिए तुम्हें चाहिए निरंतर अभ्यास, सही तकनीक और सबसे जरूरी चीज धैर्य। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले तो भाई एक अच्छा सा कीबोर्ड ले लो। ऐसा नहीं कि 10 साल पुराना कीबोर्ड चला रहे हो जिसमें आधे बटन काम ही नहीं करते। एक ऐसा कीबोर्ड चुनो जो टाइप करने में आरामदायक हो और जिसकी कीज सॉफ्ट हो। अब बात आती है बैठने की। अरे भाई ऐसे मत बैठो जैसे किसी ने पीछे से लात मार दी हो। पीठ सीधी रखो, सीना ताना हुआ और स्क्रीन आंखों के लेवल पर होनी चाहिए। हाथों को भी रिलैक्स रखो, कलाई और उंगलियों में तनाव नहीं होना चाहिए। याद रखो ये कोई युद्ध नहीं है, बस टाइपिंग है। दोस्तों टच टाइपिंग का मतलब है बिना कीबोर्ड देखे टाइप करना। ये एक ऐसा हुनर है जो तुम्हारी टाइपिंग स्पीड को बढ़ा देगा। टच टाइपिंग सीखने के लिए सबसे पहले तुम्हें होम रो पोजीशन सीखनी होगी। इसमें तुम्हारी उंगलियां कीबोर्ड के बीच वाली पंक्ति पर रहती है। बाएं हाथ की उंगलियां ASDF पर और दाएं हाथ की उंगलियां JKL पर। शुरू में थोड़ी मुश्किल जरूर होगी, लेकिन घबराओ मत, धीरे धीरे अभ्यास करते रहो। हर दिन कुछ समय निकालो और टाइपिंग प्रैक्टिस करो। तुम ऑनलाइन भी बहुत सारी वेबसाइट्स और एप्स पाओगे जो तुम्हें टच टाइपिंग सीखने में मदद करेंगे। बस लगातार प्रैक्टिस करते रहो, एक दिन तुम भी बिना कीबोर्ड देखे तेजी से टाइप कर पाओगे। ऐसे ये था भाई, सिर्फ देखने से या सुनने से कुछ नहीं होता। जैसे क्रिकेट खेलने के लिए मैदान में उतरना पड़ता है, वैसे ही टाइपिंग सीखने के लिए तुम्हें भी कीबोर्ड पर उंगलियां चलानी पड़ेगी। इंटरनेट पर बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जहां तुम फ्री में टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हो। कुछ मशहूर वेबसाइट्स के नाम हैं typing.com, 10 fast fingers और keyboard.com। रोजाना सिर्फ 20 से 30 मिनट प्रैक्टिस करने से ही तुम अपनी टाइपिंग स्पीड और एक्साइसी में काफी सुधार देखोगे। लेकिन ध्यान रहे, शुरू में ज्यादा स्पीड बढ़ाने के चक्कर में मत पड़ो। पहले अपनी एक्साइसी पर ध्यान दो। जब तुम बिना गलती के टाइप करने लग जाओ तब धीरे धीरे अपनी स्पीड बढ़ाना। चैप्टर 4। यार अगर तुम सच में टाइपिंग में प्रो बनना चाहते हो तो तुम्हें कीबोर्ड शॉर्टकट्स सीखने ही पड़ेंगे। ये ऐसे जादुई तरीके हैं जिनसे तुम काम को बहुत तेजी से कर सकते हो। Ctrl+C से कॉपी करना, Ctrl+V से पेस्ट करना, Ctrl+Z से अंडू करना, ये सब तो बेसिक हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे शॉर्टकट्स हैं जो तुम्हें सीखने चाहिए। अलग अलग सॉफ्टवेयर और ऑपरेटिंग सिस्टम के अपने अपने शॉर्टकट्स होते हैं। थोड़ा टाइम निकालो और इन शॉर्टकट्स को सीखो, तुम्हें बहुत फायदा होगा। चैप्टर 5। स्पीड बढ़ाओ लेकिन एक्साइसी का ख्याल रखते हुए। दोस्तों टाइपिंग स्पीड बढ़ाना जरूरी है, लेकिन एक्साइसी का भी ध्यान रखना जरूरी है। ज्यादा तेज टाइप करने के चक्कर में गलतियां मत करो। शुरू में धीरे धीरे टाइप करो, फिर धीरे धीरे अपनी स्पीड बढ़ाओ। अपनी टाइपिंग स्पीड को ट्रैक करने के लिए तुम ऑनलाइन टाइपिंग टेस्ट भी दे सकते हो। कठिन शब्द और पैराग्राफ टाइप करने की भी प्रैक्टिस करो। इससे तुम्हारी उंगलियां मजबूत होंगी और तुम अलग अलग तरह के शब्द टाइप करना सीख जाओगे। चैप्टर 6। धैर्य रखो यार, रोम एक दिन में नहीं बना था। दोस्तों टाइपिंग सीखना कोई एक दिन का काम नहीं है, इसमें समय और मेहनत दोनों लगते हैं। शुरू में गलतियां होंगी, स्पीड धीमी रहेगी, लेकिन हमें हताश नहीं होना है। धैर्य रखो और लगातार अभ्यास करते रहो। अपनी गलतियों से सीखो और उन्हें दोबारा न दोहराने की कोशिश करो। टाइपिंग गेम्स खेलो, ऑनलाइन टाइपिंग कंपटीशन में भाग लो, ये सब तुम्हारी टाइपिंग को बेहतर बनाने में मदद करेंगे। चैप्टर 7। अब तो हिंदी में भी बनना है एक्सपर्ट। भाई सिर्फ इंग्लिश में ही नहीं, हिंदी में भी तेज टाइपिंग बहुत जरूरी है। आजकल बहुत सारे लोग हिंदी में ऑनलाइन काम करते हैं और उनके लिए तेज हिंदी टाइपिंग बहुत जरूरी है। हिंदी टाइपिंग के लिए तुम क्रूटी, डेव, मैंगल या फिर गूगल इनपुट टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हो। हिंदी टाइपिंग टेस्ट.com और IndiScript कीबोर्ड जैसी वेबसाइट्स पर तुम फ्री में हिंदी टाइपिंग प्रैक्टिस कर सकते हो। तो देर किस बात की, आज से ही हिंदी टाइपिंग की प्रैक्टिस शुरू कर दो और बनो हिंदी टाइपिंग में भी एक्सपर्ट। तो बस अब देर किस बात की। तो दोस्तों
ये थे कुछ आसान से टिप्स जिनकी मदद से तुम कीबोर्ड टाइपिंग में एक्सपर्ट बन सकते हो। याद रखो, महत्वपूर्ण है निरंतर अभ्यास, सही तकनीक और धैर्य। बस इन तीनों चीजों पर ध्यान दो और देखो कैसे तुम कीबोर्ड के बादशाह बन जाते हो। अगर तुम लगातार मेहनत करोगे तो कुछ ही हफ्तों में तुम्हारी टाइपिंग स्पीड और एक्साइसी में जबरदस्त सुधार आ जाएगा। और हाँ, जब तुम टाइपिंग में एक्सपर्ट बन जाओ तो मुझे भी जरूर बताना। तो बस दोस्तों, आज के लिए इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।